The topic's name is binomial distribution. Binomial. It is a part of probability distribution. Means probability is a vast topic. But we are not talking about probability distribution. We are talking about a part of it. A part which will be asked in the exam for 4 marks. And for FY-BCom it will be asked for 5 marks. 5 marks ke liye sum aayega. And the sum is very easy. That is why maine 13th ko aur 12th ko ek saath hi bitaya. The plus point of 13th standard students is what you know. You are going to use the calculator. Whereas 12th standard students are not going to use the calculator. This is only difference. Baki the sums are same. The sums are same. The topic is binomial. Binomial means, see the word is binomial. Binomial. Here in this topic, there will be, we are going to calculate the probabilities of events which are having only two things or two aspects. Binomial, binomial. Binomial manje don. Binomial. Monomial manje one. Binomial is don. Trinomial is three. अरे बराबर ना. So we are talking about binomial. In binomial what we are going to do, हम ऐसे चीजों का probability find करेंगे जिसमें दो ही चीज हो सकती है. मैंने ऋतिक को ऊपर से फेंका तो जिंदा है कि मर गया. दो ही चीज है, मरेगा या जिंदा रहेगा. तुम लोगों ने तो बचेगा ना, कोई नहीं. या तो मरेगा, जिंदा रहेगा, तड़पकेगा, वो सब नहीं. मरेगा जिंदा रहेगा बस. एग्जाम देगा स्टिंसन, पास होएगा फेल होएगा बस. पास फेल. अरे समझ में आ, टारगेट हिट कर रहा हूं, हिट करेगा नहीं हिट करेगा. डाइस फेंक रहा हूं, इवन नंबर आएगा ऑड नंबर आएगा. कॉइन उछाल रहा हूं, हेड्स आएगा. तो समझ रहा है कि हम लोग ऐसे केसेस ही करेंगे, ऐसे सम्स ही करेंगे जिसमें देयर विल बी टू थिंग्स बायनोमियल. अरे समझ में आ रहा है क्या. सो लेट अस स्टार्ट विद द फर्स्ट क्वेश्चन. डायरेक्टली फर्स्ट क्वेश्चन चालू करते हैं. जिन लोगों को सम आता है वो लोग कर सकते हैं, आंसर निकाल सकते हैं. जिनको नहीं आता है बोर्ड पे मैं सॉल्व करके दे रहा हूं. राइट द क्वेश्चन, राइट द क्वेश्चन. 12th स्टैंडर्ड वाले भी क्वेश्चन लिखो, लिखो. अ डाई इज थ्रोन 4 टाइम्स. अ डाई इज थ्रोन 4 टाइम्स. A die is thrown 4 times. Write fast. A die is thrown 4 times. If getting an odd number, if getting an odd number is success, if getting an odd number is success, find probability of getting first, second, third. तीन चीजें find करनी. First two success, second at least three success, third at most two success. At most two success. Okay. Now see how to start the question. Whenever we do a binomial question, you have to understand that there are only three things you have to keep in mind. First is N, second is P, third is Q. NPQ. N, number of times. P, probability of success. Q, probability of failure. Manje, whenever we are solving a binomial distribution question, then you are supposed to find out these three things. N, P and Q. N, P and Q. Barabar hai. Now, question kya bolta hai? Ek dice feka jata hai. Kya feka jata hai? Dice. Lekin, dice fekna, to binomial ka to sum nahi ho sakta hai. क्योंकि डाइस में तो कितने कॉन्सेप्ट होते हैं. 6, 1 आएगा, 2 आएगा, 3 आएगा, 4 आएगा, 5 आएगा, 6 आएगा. बाइनोमियल तो नहीं है, लेकिन बाइनोमियल हो सकता है ऑड इवन. ऑड नंबर 1 3 5, इवन नंबर 2 4 6. ऑड इवन, ऑड इवन
ऑड इवन मतलब या ऑड नंबर आ सकता है या तो इवन नंबर आ सकता है. तो मैं डाइस फेंकता हूं तो ऑड नंबर आने के कितने चांस है? तीन. कितने में से? छह में से. मैं डाइस फेंकता हूं तो इवन नंबर आने के कितने चांस है? तीन. कितने में से? छह में से. अरे समझ में आ रहा है क्या? इजी है साहब. राइट. लेट डोंट राइट प्लीज. लेट एक्स डिनोट्स द ऑड नंबर्स ऑन द फेस ऑफ द डाइस. बराबर है. सो प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस पी इज प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग ऑड नंबर के चांस कितने हैं? तीन है छह में से. दैट इज 0.5 या तो 1/2. या तो ये भी लिख सकते हैं या तो ये भी लिख सकते हैं. अरे समझ में आ रहा है क्या? तुम लोग बोलेंगे सर हमको 1/2 ही लिखना है. डेसिमल आता है ना तो हम लोग को डर लगती है सर. 1/2 अच्छा लगता है. जो अच्छा लिखता है लिखो, मेरे कोई प्रॉब्लम नहीं. F5 तो कैलकुलेटर पे ही करने का, तुम्हारे को तो वैसे भी प्रॉब्लम नहीं. 12 को कैलकुलेशन करने का तो नीचे 1/2 लेके करो, बाद में देख लेंगे. Q is probability of failure. उल्टा probability of getting odd number ना, तो इधर क्या आएगा? Probability of getting even number या probability of not getting odd number. Not getting odd number कितना? 3/6. That is 1/2. अरे बराबर है. आता क्वेश्चन मी एकदम परत रीड करतो, बघ जरा क्वेश्चन काय आहे. A die is thrown 4 times. कितनी बार फेंक रहे? 4. N? 4. Number of times. 4 बार फेंका तो N 4 हो गया. Probability of success P मिल गया 1/2. Probability of failure Q मिल गया 1/2. अगर N मिल गया, P मिल गया, Q मिल गया, सम हो गया. फॉर्मूला आना चाहिए लेकिन सम हो गया. N, P, Q मिल गया ना, सम हो गया. इतना इजी है और फुकट के मार्क्स है. क्या मालूम, मुझे तो बहुत इजी लगता है ये टॉपिक. फुकट के मार्क्स देखे जाते हैं. वर्ड प्रॉब्लम जैसा रहता है लेकिन जिसने एक बार सॉल्व कर लिया ना उसके लिए हार्ड नहीं है. एन पी क्यू. एन मिल गया, पी मिल गया, क्यू मिल गया. एन मिल गया, पी मिल गया, क्यू मिल गया. एन मिल गया, पी मिल गया, क्यू मिल गया. अरे बराबर है. फॉर्मूला इज प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स इज एन सी एक्स पी रेस टू एक्स क्यू रेस टू एन माइनस एक्स. फॉर्मूला चैलेंजिंग है. फॉर्मूला इज प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स इज एन सी एक्स पी रेस टू एक्स क्यू रेस टू एन माइनस एक्स. हाँ, ऐड करना पड़ेगा. हो जाएगा, मेरे को भी हो गया, तुम लोग से भी हो जाएगा, आराम से होएगा. अभी पहला क्या फाइंड करना है? टू सक्सेस. प्रोबेबिलिटी ऑफ टू तो मैं लिखूंगा फर्स्ट. प्रोबेबिलिटी ऑफ टू सक्सेस. अरे बराबर ना. टू सक्सेस मतलब प्रोबेबिलिटी x इक्वल टू x का वैल्यू टू. तो ये फॉर्मूला है तुम्हारे पास, खाली वैल्यू डाल के रखते. चलो बोलो. एन सी एक्स तो एन फोर सी एक्स टू मल्टीप्लाइड बाय पी 1/2 एक्स टू क्यू एन माइनस एक्स 4-2. अरे बराबर. अभी इसको सॉल्व करते हैं 4c2 को. ये दिस इज कॉम्बिनेशन. ये हमने 11th में सीखा था और F5 BCom में फर्स्ट सेम में सीखा था. कॉम्बिनेशन बोलते हैं इसको. उसका मंत्र है ऊंचू नीचू ऊंचू माने नीचू. क्या है मंत्र? ऊंचू नीचू ऊंचू माने नीचू. क्या है? ऊंचू नीचू ऊंचू माने नीचू. हाँ, अब तुम लोगों ने ऊंचू नीचू क्या है, मजा आएगा. ऊंचू मतलब वर्षा, नीचू मतलब खालसा. ऊंचू माने नीचू. ऊंचू माने नीचू मतलब 4 + 2 = 2. 4 - 2 गया तो मतलब 720.
फाइव पैटर्न मतलब पांच चार तीन दो एक 120। छह पैटर्न मतलब छह पांच चार तीन दो एक। अरे बराबर ना, तो चार फैक्टर मतलब चार तीन दो एक, ऐसा। दो पैटर्न मतलब दो एक, दो पैटर्न मतलब दो एक। चलिए एक लिखने का कोई मतलब नहीं, एक से मल्टीप्लाई करके तो वही नंबर रहने वाला, बट फिर भी ऐसा पहला समय इसके लिए लिख रहा हूँ, बाद में एक्टिंग नहीं करूंगा। इन टू वन अपॉइंट टू दोन वेड़ा, म्हणजे वन अपॉइंट टू इन टू वन अपॉइंट टू, वन अपॉइंट टू फोर माइनस टू दोन वेड़ा, म्हणजे वन अपॉइंट टू इन टू वन अपॉइंट टू। ये कैलकुलेटर में फर करके आएगा लेकिन तुम लोग को करना पड़ेगा। तो इधर आएगा टू टू फोर टू टू एट सिक्सटीन, वन अपॉइंट सिक्सटीन, फोर वन जा फोर, फोर फोर जा टू, टू कट जाएगा, बचेगा थ्री अपॉन टू फोर जा एट, थ्री अपॉन एट इज जीरो पॉइंट, तुम लोग को कैलकुलेटर में आएगा ना, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, जीरो पॉइंट सेवन जा, हाँ ऐसा कुछ आएगा। अरे बरोबर क्या, ये लोग को कैसा है कैलकुलेटर पे, तो ये लोग क्या करेंगे, इधर से फोर थ्री टू वन करेंगे और नीचे क्या है टू टू द फोर, फोर सिक्सटीन सिक्सटी फोर, तो 12 24 64 अब दूसरा क्वेश्चन पूछा है। अब ये चार मार्क का सम है ना, तो इतना छोटा सम नहीं रहेगा, चार मार्क का बड़ा ही रहेगा, तुम्हारा पांच मार्क का सम है तो तुम्हारा सम भी बड़ा ही रहेगा। अभी दूसरा क्या पूछा है, एटलीस्ट थ्री सक्सेस प्रोबेबिलिटी, एटलीस्ट थ्री सक्सेस, एटलीस्ट थ्री मतलब कम से कम तीन। मतलब लास्ट टाइम का एग्जांपल, मैंने मेरे वाइफ को क्या बोला, घर पे फोन किया और मैंने बोला मैं कम से कम तीन रोटी खाऊंगा, तो वो कितनी रोटी बनाएगी, तीन ही बनाएगी। मैं उसको बोलूंगा ए वेड्या वेडी, तुला काय सांगितलं मी, कमीत कमी तीन रोटी खाणार, म्हणजे तू जास्त बनवायला पाहिजे ना, पाच छे बना ना, तीन खाऊंगा। अरे बराबर ना, ज्यादा बनाएगा तो अच्छा है, कम बनाएगा तो लपड़ा है, भूख लगेगी तो क्या बनाने भागेगी क्या। बराबर ना, मैं कम से कम तीन रोटी खाए तो तीन भी खा सकता है, चार भी खा सकता है, पांच भी खा सकता है, छह भी खा सकता है, तो वो क्या करेगी, पांच या छह रोटी बना के रख देगी। तो मैं बोलूंगा तीन रोटी खाऊंगा कम से कम, तो मैं तीन भी खा लिया, चार भी खा लिया, एक दो बच गए तो बॉक्स में रख के कल सुबह काम आएगा। बराबर ना, आएगा ही ना, वो डब्बा रहता है परफोरेट पूरा। तो एटलीस्ट थ्री, एटलीस्ट थ्री मतलब एक्स तीन या तीन से ज्यादा, तीन या तीन से ज्यादा मतलब प्रोबेबिलिटी एक्स इक्वल टू तीन प्लस x इक्वल टू तीन या तीन से ज्यादा, सॉरी x इक्वल टू चार हो सकता है चार, प्लस x इक्वल टू पांच प्लस x इक्वल टू छः। कब तक जाएगा सम, छः तक जाएगा, कितने n कितना है, चार, तो चार तक ही जाएगा ना, पांच छः का तो सवाल ही नहीं है। तो खाली तीन या तीन से ज्यादा मतलब तीन ही आएगा, पर चार ही आएगा क्योंकि सम में n चार है, चार तक ही रुकने वाला है। अरे समझा क्या, वो लोग पागल लोग नहीं है कि वो लोग तीन या तीन से ज्यादा बोलेगा तो दस तक है, तो तीन भी करो, चार भी करो, पांच भी करो, बच्चे आधे पागल हो जाएंगे एक सम एक सम करने में बैठेंगे। इसमें तीन और चार ही आएगा, तीन और चार। अब ये तीन और चार को कैसे सॉल्व करेंगे, सेम फॉर्मूले से, सेम फॉर्मूले से तीन और चार को सॉल्व करेंगे। बराबर ना, अब कैसे सॉल्व करेंगे ये फॉर्मूले से, सेम कैसे, चलो तीन को फॉर्मूला सेम एन सी एक्स मतलब एन कितना है फोर, सी एक्स मतलब थ्री, पी कितना है वन अपॉन टू, एक्स कितना है तीन, फिर वन अपॉन टू, फोर माइनस थ्री वन, ये हो गया पहला। फिर फोर का फोर सी फोर, एन कितना है मतलब पी कितना, वन अपॉन टू फोर, वन अपॉन टू फोर माइनस फोर जीरो, अरे बराबर। तो चलो फोर सी थ्री को सॉल्व करेंगे, ऊंचू नीचू, ऊंचू माइनस नीचू, इसको तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे,
प्लस इसका 4c4 मतलब 1 आएगा, करके देखो ऊंचू नीचे ऊंचू वाले नीचे 1 आएगा बराबर, इनटू 1 फोर्स करेंगे तो 1 अपॉन 16, 0 मतलब 1, 0 मतलब 1, एनी नंबर रेस टू 0 सिक्वेरा म्हणजे 1, 1 अपॉन 2 रेस टू 0 म्हणजे 1, सिक्वेरा रेस टू 0 म्हणजे 1, काय पण नंबर रेस टू 0 म्हणजे 1, एवढं लक्ष दे। हां पुढे 4 फॅक्टर म्हणजे बरोबर, 3 फॅक्टर म्हणजे बरोबर, हे कॅन्सल होणार इनटू 1 अपॉन 16 प्लस 1 अपॉन 16, तर किती येणार 4 अपॉन 16 प्लस 1 अपॉन 16 दैट इज 5 अपॉन 16, कॅल्क्युलेटर पे डिवाइड करो 0.375 3125, मैं तो ऐसे ही लिखा। अरे समझा क्या, इजी Easy. Last question, third question. At most 2 success. मैंने वाइफ को फोन किया, मैंने बोला at most I will eat 2 chapatis. तो बोली I did not understand. तो मैंने बोला ज्यादा से ज्यादा मैं 2 रोटी खाऊंगा, ज्यादा से ज्यादा 2 रोटी खाऊंगा। तो कितनी रोटी बनेगी वो? 2 ही बनेगी, क्योंकि मैं ज्यादा से ज्यादा 2 रोटी मतलब या तो 1 खाऊंगा या तो 2, 2 से ज्यादा खाऊंगा क्या? नहीं। तो कंडीशन प्रोबेबिलिटी एट मोस्ट टू सक्सेस इज प्रोबेबिलिटी एक्स लेस देन इक्वल टू 2, लेस देन इक्वल टू 2 या 2 से कम, तो प्रोबेबिलिटी एक्स इक्वल टू 2 कम मतलब 1, 0 0 भी हो सकता है, 0 भी हो सकता है ना, हो सकता है x equal to 0 भी हो सकता है, अगर नहीं लिया x equal to 0 तो भी चलेगा, नहीं लिया 0 तो भी चलेगा, 2 1 बराबर ना, 2 या 2 से कम बराबर ना, ले लो भाई 0 भी ले लो, 0 सक्सेस भी हो सकता है ना बराबर ना, 0 सक्सेस मतलब एक भी सक्सेस नहीं आएगा, ऐसा भी हो सकता है। चलो 2 बोलो, बोलो ना फॉर्मूला कौन यूज करेगा, संजीत बोल फॉर्मूला बोल, n अरे बराबर ना, फिर 4 minus 0, 4 अरे बराबर, तो इसका आंसर कितना आएगा 4c2 का, ये तो ऑलरेडी दिया हुआ है ना, हमने किया है ना, कितना है 0.375 प्लस इसका 4 का किया है क्या हमने, सॉरी 1 का किया है, नहीं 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 किया ना, 4c1 का कितना आएगा 4 1 upon 16 बराबर, प्लस इधर 1 आएगा, 1 आएगा और 1 upon 16 आएगा बराबर, तो इधर आएगा 0.375 प्लस 4 into 1 is 4 upon 16 बराबर, 4 plus 1 5 upon 16, so 0.375 plus 0.3125 add करो 0.6875। अरे समझ में आ गया क्या? See FIBCOM को तो calculator use करने का है, बाकी 12 स्टैंड को कैसे करने का वो जरा तुम लोग देख लो। क्लियर है? स्टार्ट। देयर आर 10% डिफेक्टिव आइटम्स इन अ लार्ज बल्क, देयर आर 10% डिफेक्टिव आइटम्स इन अ लार्ज बल्क, देयर आर 10% डिफेक्टिव आइटम्स इन अ लार्ज बल्क, फुल स्टॉप कंटिन्यू, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट, what is the probability that in a sample of 4 items in a sample of 4 items will include not more than one defective item, not more than one defective item,
Okay, the sum is very simple, and there is only one condition. There is only one case given. ज़्यादा case भी नहीं. There are 10% defective items in a large bulk of items. मतलब बहुत सारे items हैं उसमें 10% are defective. What is the probability that in a sample of 4 will include not more than one defective item? तो अभी हमने तो देखा है कि जब भी binomial solve करते हैं तो तीन चीज चाहिए रहती है. क्या चीज चाहिए था? N, P, Q. Okay. Let X denote defective items. क्या है X? Defective items. अरे बराबर है. कितने sample है? चार. N is equal to 4. Probability of success मतलब defective items का probability of defective items. कितने defective items है बोला है? 10% मतलब अगर defective है तो probability of not defective कितना रहेगा? 90/100 रहेगा. 0.9. R के easy. N मिल गया, P मिल गया, Q मिल गया. X follows binomial distribution of NP. थोड़ा भी एक स्टेप अहेड. देखो, X follows binomial distribution. N मतलब 4, P मतलब 0.1. Probability of X formula NCX P raised to X Q raised to N minus X. ये फॉर्मूला है. बरोबर. फाइंड क्या करना है? नॉट मोर देन वन डिफेक्टिव आइटम. नॉट मोर देन मतलब एक से ज्यादा नहीं. तो एक या एक से कम. एग्जाम में कंफ्यूजन होता है. ये पढ़ते हैं ना एग्जाम में, नॉट मोर देन. और मतलब क्या? अरे नॉट मोर देन मतलब एक से ज्यादा नहीं. Not more than one मतलब एक से ज्यादा नहीं. तो एक या एक से कम. तो एक या एक से कम मतलब probability of x less than or equal to one. अरे बराबर. म्हणजे probability of x equal to one और one से कम मतलब zero. अरे बराबर. तो इधर कितने सम है? दो सम है. चलो x one इसमें डालो. n क्या है? 4. c one. p मतलब 0.1 raised to one. और 0.9 raise to 4 minus 1 मतलब 3. ये formula use कर तो Lance me. कह रहा है formula मुझे substitute के लिए value 1. आता 0 substitute करना. कर जरा बोल. NCX मंजे N मंजे क्या है? 4. C X मंजे क्या है? Very good. P मंजे क्या है? बरोबर. X मंजे क्या है? Very good. And 0.9 raised to 4 minus 0? 4. अरे बराबर. 4 C1 मतलब 4 आएगा. करके देखेंगे ना, ऊंचू नीचू, ऊंचू माइनस नीचू, मतलब 4 आएगा. कितना आएगा? 4. Into 0.1 मतलब 1 upon 10. 0.9 तीन बार ना, तो 9 9 9 तीन बार ना, 3 0. ये 12th वालों को इजी करके बता रहा हूँ. कैलकुलेटर पे तुम लोगों को आ जाएगा. 12th वालों को ऐसा अच्छा पड़ेगा. 4C0 मतलब 1, इसका मतलब 1 और इसका मतलब 9 9 9 9. नीचे कितने 0? 4 0. नीचे कितने 0? 4 0. अभी ऊपर इसको मल्टीप्लाई करो. 9 9 9 तीन बार 4 से मल्टीप्लाई करो. 729 into 4 करो ना कैलकुलेटर वालों. 729 into 4 2 9 1 6. नीचे कितने 0? 4. और इधर 9 को 4 बार 6,000 डिवाइड बाय कितने 0? 4. अभी इन लोग को ऐड करो और नीचे 4 0 ऐड करो. 9 4 7. कितना? 8977. 8977. That is 0.89
चार जीरो है ना, तो एक दो तीन चार के पहले पॉइंट आ जाएगा। कैलकुलेटर वालों का कैलकुलेटर पे आ जाएगा, बट बाकी लोग को ऐसा। द प्रोबेबिलिटी दैट अ बॉम्ब विल हिट द टारगेट, द प्रोबेबिलिटी दैट अ बॉम्ब विल हिट द टारगेट इज 0.8। द बॉम्ब विल हिट द टारगेट इज 0.8। द बॉम्ब विल हिट द टारगेट इज 0.8। Full stop. Find the probability that out of five bombs, two will miss the target. अच्छा, एन पी क्यू चाहिए। संस्कार, एन कितना है? शाबाश, एन कितना है? लिखा है क्या वहां पे? देखो बराबर से। फाइंड द प्रोबेबिलिटी आउट ऑफ फाइव बॉम्ब्स, मतलब एन फाइव लिख दो, एन इज इक्वल टू फाइव। प्रोबेबिलिटी ऑफ मिसिंग द टारगेट बोला है ना, फाइंड क्या करने का देखो ना, एग्जैक्टली टू विल मिस द टारगेट, मतलब राइट, लेट एक्स डिनोट द बॉम्ब विल मिस द टारगेट, एक्स डिनोट बॉम्ब विल मिस द टारगेट, एक्स डिनोट बॉम्ब भी ले लो ऐसा, एक्स डिनोट बॉम्ब विल मिस द टारगेट, एक्स डिनोट, फिर एन तुम लोग ने लिखा है। अभी प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस, मतलब प्रोबेबिलिटी ऑफ मिसिंग टारगेट इज इक्वल टू probability of missing target is equal to कितना है? 2 6 3। एक मिनट एक्सटेंशन, probability of hitting the target is 0.8, so probability of missing target is, hitting target is 0.8, तर missing target is 0.2। शाबाश, 0.2। next line q, probability of hitting target, Q, probability of hitting target is equal to 0.8। Next line, ये लिखेंगे ऐसा, ये देखो, X follows binomial distribution NP, ऐसा लिखेंगे, लिखा? फिर लिखेंगे X follows B, N कितना है? 5, और P कितना है? 0.2। Next, formula लिखो, probability of x is equal to ncx p raised to x q raised to n minus x, formula लिखो, लिखा, फिर लिखो क्या find करना है? two will miss x equal to two। अभी इसके जगह पे x के जगह पे क्या करने का? two करेंगे। start।